हेलो गाइस, स्मार्ट सोलर के एक नए वीडियो पर आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं एक मिनी सोलर इन्वर्टर। 100 वोल्ट कैपेसिटी का एक छोटा सा इन्वर्टर है। बहुत ज़्यादा हैवी लोड्स को चलाने के लिए तो इन्वर्टर नहीं है, पर छोटे मोटे अप्लाइंसेस को चलाने के लिए इन्वर्टर बहुत ही अच्छा है। तो सबसे पहले मैं आज इसका अनबॉक्सिंग करूँगा और मैं आपको लाइव डेमो भी दिखाऊंगा। इसको मैं बैटरी से भी कनेक्ट करके दिखाऊंगा और साथ में सोलर पैनल से भी मैं आपको कनेक्ट करके इसको दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। तो चलिए सबसे पहले इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों, ये रहा 100 वोल्ट का हमारा मिनी सोलर इन्वर्टर। तो सबसे पहले इस पर लिखा हुआ है कि हम क्या क्या लोड इस पर चला सकते हैं। हम इस पर कलर टीवी चला सकते हैं, डीवीडी चला सकते हैं, डीटीएच, मोबाइल चार्जर, सीएफएल और इलेक्ट्रॉनिक कुक ट्यूब जो 40 वोल्ट के नीचे जो ट्यूब्स आते हैं वो उसको हम चला सकते हैं। इस पर हम क्या क्या लोड्स नहीं चला सकते, जो ऑर्डिनरी बल्ब्स होते हैं या जो ब्लैक एंड वाइट टीवी, वीसीडी, फ़ैन, ये सब हम इस पर नहीं चला सकते। और इस पर एक और बात दिया गया कि अगर ब्लैक एंड वाइट टीवी और वीसीडी अगर आप चलाते हो तो आप इसको डायरेक्टली बैटरी से चलाएं तो इसके ख़राब होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये एक 12 वोल्ट का डीसी कन्वर्टर है। आप इसको डायरेक्टली बैटरी से भी कनेक्ट कर सकते हो और सोलर पैनल से भी इसको कनेक्ट कर सकते हो। पर यहाँ पे मेरी एक रिकमेंडेशन है कि अगर आप सोलर पैनल को इससे कनेक्ट कर रहे हो तो उसके साथ एक आप सोलर चार्ज कंट्रोलर को भी कनेक्ट कर लो, जिससे आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होती है उसकी ख़राब होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो सिंपली यहाँ पर एक ऑन ऑफ का स्विच दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जब आप इसको ऑन करोगे तो इसके पीछे 2 वायर्स है, एक रेड और एक ब्लैक। जो रेड वायर है वो पॉजिटिव और ब्लैक वायर जो होता है वो नेगेटिव होता है। इस पर एक आउटपुट दिया गया है, जो आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइसेस होंगे आप उसका प्लग यहाँ पर कनेक्ट करना होगा और ये 2 वायर्स को आपको बैटरी या पैनल के साथ कनेक्ट करना होगा। तो दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर 2 लाइट्स दिए गए हैं। तो पहला वाला जो वो ऑन ऑफ के लिए है और दूसरा जो है ओवरलोड के लिए दिया गया है। तो कन्वर्टर को जब भी आप ऑन करोगे तो जो पहला वाला लाइट है वो ब्राइट करेगा, और अगर आप इस पर 100 वोल्ट से ज़्यादा का लोड कनेक्ट कर देते हो देन जो ओवरलोड का लाइट है वो ब्राइट करेगा। इसका जलने के बाद आपको जो लोड है वो डिस्कनेक्ट कर देना, नहीं तो ये डिवाइस ख़राब हो सकता है। तो चलिए अब हम इसको टेस्ट करेंगे। हम इसको बैटरी से भी कनेक्ट करेंगे और सोलर पैनल से भी कनेक्ट करके देखेंगे कि आखिरकार ये कितने का लोड चला पाता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इस कन्वर्टर को एक 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट करेंगे। ये एक 28 कैपेसिटी का एक सोलर बैटरी है। तो इसके लिए आपको पहले कंट्रोलर की रेड वायर को बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट करना है और देन ब्लैक वायर को आपको बैटरी के नेगेटिव पॉइंट से कनेक्ट करना है। तो मैं इसको प्रॉपर्ली कनेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों, हमने इस इन्वर्टर को प्रॉपर्ली बैटरी से कनेक्ट कर दिया है। तो मैं अब इसको ऑन कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो ऑन ऑफ का लाइट है वो ब्राइट हो रहा है, मतलब कि हम अब इस पर लोड दे सकते हैं। तो हम इस पर क्या क्या चला सकते हैं पहले वो देखते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए पीछे ये जो आउटपुट का प्लग है, आप अगर इस पर 100 वोल्ट से ज़्यादा कनेक्ट कर दो तो देन जो ओवरलोड का लाइट है वो ब्राइट हो जाएगा। अगर ये लाइट ब्राइट करता है तो देन आपको जो लोड है उसको डिस्कनेक्ट करना, नहीं तो ये डिवाइस जो है वो ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों, अभी मेरे पास एक 60 वोल्ट का बल्ब है। तो पहले मैं इसको इस इन्वर्टर के साथ कनेक्ट करके देखूँगा कि आखिर ये इन्वर्टर इसको लोड कर पाता है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए मैं स्विच ऑन कर रहा हूँ तो ये लाइट जो है प्रॉपरली ब्राइट कर रहा है। आप देख सकते हैं ये लाइट जो है प्रॉपरली ब्राइट कर रहा है। और इस इन्वर्टर में भी ओवरलोड का कोई लाइट अभी तक ब्राइट नहीं हुआ है, ओवरलोड इस पर नहीं दिखा रहा है, मतलब इस इन्वर्टर को कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है इस लाइट को ब्राइट करने में। तो अब मैंने इस कन्वर्टर को सोलर पैनल से कनेक्ट कर दिया है। ये जो रेड वायर है ये सोलर पैनल का पॉजिटिव वायर है और जो ब्लैक वायर दिख रहे हैं सोलर पैनल की जो नेगेटिव वायर है उसको मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है। मैंने इस पर एक 40 वोल्ट पिक का सोलर पैनल कनेक्ट किया। तो ये जो पैनल है 60 वोल्ट के बल्ब को तो नहीं जला पाएगा, इसलिए मैंने इसके साथ एक 5 वोल्ट का LED बल्ब कनेक्ट किया है। तो यहाँ पे देखिए जब मैं इसको ऑन कर रहा हूँ तो ये बल्ब जो है प्रॉपरली ब्राइट कर रहा है, प्रॉपरली जल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। ये इन्वर्टर प्रॉपरली जो है बल्ब को जला पा रहा है। तो ये काफ़ी अच्छा ये इन्वर्टर है। तो दोस्तों, आप लोग भी इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास सोलर पैनल या फिर बैटरी है पर उस पर चलाने के लिए आपके पास डीसी अप्लायंसेस नहीं है तो आप अपने सोलर पैनल से इस इन्वर्टर के थ्रू डायरेक्टली अपने एसी अप्लायंसेस को चला सकते हैं। बाकी दोस्तों, अगर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में और डिटेल में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इस प्रोडक्ट का लिंक दे दूँगा, आप जाकर वहाँ से भी इसे पता कर सकते हैं। और अगर इस प्रोडक्ट से रिलेटेड या फिर इस वीडियो से रिलेटेड आपको कुछ भी क्वेश्चन है तो आप नीचे मुझे कमेंट कर सकते हैं। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। सोलर एनर्जी से रिलेटेड और नए नए वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियोस के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।